जितना आप मुझे बिगड़ैल समझते हो उतनी ही हम संस्कारी हैं, और जितना आप मुझे शरीफ समझते हो उतनी ही हम हरामी हैं। ये क्या बोल रही हो मैडम? हमको तो कुछ समझे में नहीं आ रहा है। कभी संस्कारी बोल रही हो तो कभी हरामी बोल रही हो। वैसे हरामी का मतलब भी पता है? और एक बात, वो जो जंगल में जानवरों के साथ घूमता है उसको कहते हैं मोगली, और जो तुम्हारी तरह बात बात में बदल जाए उसको कहते हैं छोड़ो। चिंगारी सर पे अच्छा